2 नंबर में लीक कर रहा, दो तो सी काम कर रहे हैं 2 नंबर में। 2 नंबर ये कोयल, ये चेक करो क्रैक हो चुकी है। बाकी प्लग खोल रहे हैं, ये दोनों सही हैं। प्लग खोल लिए इसके हमने, ये चेक करो। प्लग भी भाई चेंज करेंगे हम, जो ऊपर से घिस चुके हैं, ये चेक करो। इसको भी चेंज करेंगे हम। नए प्लग हमने मंगा लिए जो कि NGP के हैं, हम इसको लगाएंगे। कोयल भी ला चुके हैं, वो भी दिखाते हैं। भी कोयल आ चुकी है, चेक करो। निकाल के चेक कराता हूँ। चेक करो, दूसरे नंबर में लगाएंगे जो कराती अपनी। ये चेक करो, ये दूसरी। फिट करते हैं इसको, फिर चेक करते हैं। कर सकते हो, इसके अंदर ना हिल रहा है ना कुछ। गाड़ी स्टार्ट है अपनी, ये चेक करो ना। आप झटके ले रही है ना कुछ, जो कि एक कोयल डालने से और प्लग डालने से गाड़ी हमारी ओके हो चुकी है। गाड़ी की ट्राई लेते हैं एक बार, और गाड़ी में ना इंजन चेक आ रही है, उसको भी हम क्लियर करके हटाते हैं। कर सकते हो वैगनार में कोड, तीनों कोयलों को बता रहा है इसमें, जो कि भाई कोयल हमने डाल दी है, प्लग भी डाल दिए। प्लग की वजह से तीनों दिखा रहे, जो कि हम क्लियर करेंगे कोड को। क्लियर कर दिया, देखते हैं। नो फॉल्ट कोड, ठीक है भाई, क्लियर कर दिया। बाकी इंजन चेक भी जा चुकी है, स्टार्ट करके भी चेक करा दे दोबारा, ये चेक कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक फॉलो ज़रूर करिएगा। बाकी गाड़ी चला के चेक करते हैं और